Hello guys, today we are going to start transpose of a matrix. So welcome to my channel, back to back classes. Okay, transpose of a matrix. So very simple. We take example of this as A equal to, suppose 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Order of this matrix is 3 rows and 4 columns. 3 cross 4. So now how you are going to take the transpose of this? So symbol of transpose is AT or sometime this A prime or A transpose, AT, A power T. Okay. So AT will be, you have to rotate either row, you have to make first row as first column, second row as second column, and third row as, now see the procedure, first row you are making first column, okay, second row as second column, and third row as. So now this matrix has order of 4 cross 3. So this is how you take transpose of a matrix. So very simple approach. You can also in another way you can say that column 1 can be rotated. Column 1 is row 1, column 2 is row 2, column 3 is row 3, and column 4 is row 4. So you have to rotate this one row. Row 1 will be column 1, row 2 will be column 2. So this is transpose of matrix. Now classification based on this, you have two type of matrices: symmetric matrix and skew symmetric. Now symmetric matrix, if you are taking transpose of a matrix and you are getting same matrix, then the matrix is skew, then the matrix is symmetric. And if you are taking transpose and you are getting minus of that matrix, negative of that matrix, then that matrix is skew symmetric matrix. Now example of symmetric matrix will be like this. This matrix, if you are taking transpose of this matrix, you will get same matrix. So this type of matrix is symmetric matrix. Now example of skew symmetric, suppose you are taking this matrix, then if you take transpose of this matrix, then you will get this. And if you are taking minus common, then you will get this matrix, A matrix. So AT is equal to minus A. So this type of matrix is skew symmetric matrix. Okay. Now another topic is conjugate of a matrix. So this is similar to what we have studied in complex number. If we are getting a complex number in a matrix, suppose A is equal to 1 plus I, here 2, 1 minus 3i, 2 plus 4i. Now symbol of this conjugate is A bar. Similar symbol as we are using in complex numbers. So same symbol. ठीक है, तो अब आपको क्या करना है कि 1 plus i 2, 1 minus 3i, 2 plus 4i. कॉन्जुगेट लेते हो, ठीक है, तो इसका कॉन्जुगेट आपने ले लिया तो क्या हो जाएगा, ये 1 माइनस आई, इसका कॉन्जुगेट 1 माइनस आई, इसका, इसके साथ कोई इमेजिनरी पार्ट नहीं है तो इसका कॉन्जुगेट 2 ही रह जाएगा, रियल पार्ट का साइन तो चेंज होता नहीं, इसका कॉन्जुगेट 1 प्लस 3i और इसका कॉन्जुगेट 2 माइनस 4i. तो ये है सिंपल सी बात, कॉन्जुगेट ऑफ मैट्रिक्स में क्या करना है, जो भी एलिमेंट्स हैं उसका कॉन्जुगेट लेके लिख देना, वही आपका कॉन्जुगेट ऑफ मैट्रिक्स हो जाएगा.
ठीक है, अब एक आता है ट्रांसपोज्ड कॉन्जुगेट। ट्रांसपोज कॉन्जुगेट ये क्या होता है ऑफ अ मैट्रिक्स, इसको हम लोग ए के पावर थीटा इस तरह से लिखते हैं, ठीक है। ए के पावर अगर थीटा लिखा है तो हम लोग ऐसे लिखते हैं। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि ए ट्रांसपोज करके कॉन्जुगेट ले लीजिए, ठीक है, या फिर ए का कॉन्जुगेट लेके ट्रांसपोज ले लीजिए, ठीक है, दोनों बात एक ही है, ठीक है। इससे एक प्रॉपर्टी भी हमें पता चला कि कॉन्जुगेट पहले लेके ट्रांसपोज लो, या ट्रांसपोज पहले कॉन्जुगेट लेके ट्रांसपोज लो, या ट्रांसपोज पहले लेके कॉन्जुगेट लो, बात एक ही पड़ेगी। तो सपोज हमने ऊपर ही एग्जांपल लिया हुआ, इसका हमने कॉन्जुगेट ले लिया है, अब इसका हमें ट्रांसपोज लेना है। ट्रांसपोज अगर लेंगे तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा 1 माइनस आई 1 प्लस 3 आई 2, और ये हो जाएगा 2 माइनस 4 आई, ठीक है। तो ये हो जाएगा ट्रांसपोज्ड कॉन्जुगेट। अगर कहीं पे क्वेश्चन में आए कि ये क्या है तो आप बोलोगे ट्रांसपोज कॉन्जुगेट इसका ये है। अब इसके अकॉर्डिंग भी कुछ डिवीजन किया गया है, ठीक है। तो इस तरह से दो मैट्रिसेस होते हैं, एक होता है हर मिशियन मैट्रिक्स और एक होता है स्क्यू हर्मिशियन। हर्मिशियन एंड स्क्यू हर्मिशियन। अब हर्मिशियन क्या होता है, अगर ए थीटा, ए का पावर थीटा मतलब ट्रांसपोज कॉन्जुगेट किसी मैट्रिक्स का ए आ जाता है, ठीक है, अगर वो ए आ जाता है तो मैट्रिक्स क्या है, हर्मिशियन, मतलब सेम मैट्रिक्स आ जाता है। अगर स्क्यू हर्मिशियन कब होगा, जब उसका ट्रांसपोज्ड कॉन्जुगेट माइनस ए के बराबर हो जाए तो उसको बोलेंगे स्क्यू हर्मिशियन। इसका मैं एग्जांपल नहीं दे रहा हूँ, सिंपल अभी आपने जैसे सिमेट्रिक वाला देखा था उस तरह से ही आप इसको भी समझ सकते हो एग्जांपल में, ठीक है। बस यहाँ डेफिनेशन, वहाँ बस हम ट्रांसपोज ले रहे थे, उसका हम यहाँ पे कॉन्जुगेट भी लेंगे, इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हो गया ट्रांसपोज कॉन्जुगेट हर्मिशियन एंड स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स। अब कुछ प्रॉपर्टीज हैं हम लोग इन सभी का, ट्रांसपोज का, तो वन बाई वन हम लोग लिखते जाते हैं। पहले मैं ट्रांसपोज की प्रॉपर्टीज लिख रहा हूँ। तो ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी अगर लिखी जाए पहली, तो पहली प्रॉपर्टी है कि अगर ट्रांसपोज का ट्रांसपोज किया जाए, ऑब्वियस सी बात है उल्टे का उल्टा क्या होता है, सीधा होता है, ठीक है। दूसरा बात ये बोलता है कि अगर ए प्लस बी का आप जोड़ के ट्रांसपोज लीजिए, या फिर ए का ट्रांसपोज प्लस बी का ट्रांसपोज लेके जोड़िए, बात एक ही है, ठीक है। मतलब ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है ट्रांसपोज, जैसे कॉन्जुगेट डिस्ट्रीब्यूट हो जाता था वैसे ये भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। अगर कोई मान लीजिए स्केलर से मल्टीप्लाई किया गया है, किसी के से मल्टीप्लाई किया गया है और किसी मैट्रिक्स ए में, और उसका ट्रांसपोज लिया जा रहा है, तो आप इसमें ये कहता है कि आप के को बाहर ले लीजिए और ए का ट्रांसपोज लेके उससे इंटू कर लीजिए, तो भी बात वही पड़ेगी। चौथी प्रॉपर्टी ये बोलता है कि ए बी ट्रांसपोज इज इक्वल टू बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये इंटू की बात हो रही है कि ए बी, ए इंटू बी अगर आप कर रहे हो, अभी मल्टीप्लीकेशन तो मैंने नहीं पढ़ाया, लेकिन मल्टीप्लीकेशन मान लीजिए ए इंटू बी करते हैं और उसका ट्रांसपोज लेते हैं, तो वो यहाँ पे उल्टा सिक्वेंस फॉलो करता है, ठीक है। ए ट्रांसपोज बी ट्रांसपोज नहीं होगा, बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज हो जाएगा। अब हम लोग कॉन्जुगेट की प्रॉपर्टीज कुछ देखते हैं, कॉन्जुगेट की क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं। तो पहला प्रॉपर्टी इसमें भी वही है कि अगर कॉन्जुगेट का हम कॉन्जुगेट लें, कॉन्जुगेट मतलब बार के ऊपर बार अगर रहता है तो हमें सेम मैट्रिक्स मिल जाएगा, ठीक है। अगर फिर वही है कॉम्प्लेक्स नंबर वाली प्रॉपर्टी, अगर कॉन्जुगेट हम जेड वन प्लस जेड टू पे होता था तो क्या होता था, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता था, वैसे यहाँ पे भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। इसमें भी वही है, अगर स्केलर से इंटू हो जाता है या कोई भी कोई कॉम्प्लेक्स नंबर भी यहाँ हो सकता है तो आप इसको ऐसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। यहाँ वो भी, वहाँ पे भी ऐसी प्रॉपर्टी थी, जेड वन इंटू जेड टू अगर कॉन्जुगेट होता था तो वहाँ जेड वन कॉन्जुगेट इंटू जेड टू कॉन्जुगेट हो जाता था, वैसे ही यहाँ पे भी है, मान लीजिए के और ए दोनों कॉम्प्लेक्स की जाए। फोर्थ वन इज ए बी अगर कॉन्जुगेट लिया जा रहा है तो ध्यान रखिएगा इसमें सिक्वेंस रिवर्ट नहीं होता है, सेम होता है, बस डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो ये आपका हो गया कॉन्जुगेट की प्रॉपर्टीज।
अब हम लोग ट्रांसपोज्ड कॉन्जुगेट की प्रॉपर्टी देखते हैं। तो पहली प्रॉपर्टी इसमें भी वही है कि अगर आप थीटा के ऊपर थीटा लेते हो तो सेम आ जाएगा। आप इस ये प्रॉपर्टी अगर आपको समझ नहीं आ रही, आप एग्जांपल कोई भी लेके देख लीजिएगा, ये आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, कोई भी ऐसा वो नहीं है। ए प्लस बी पे अगर आप ट्रांसपोज कॉन्जुगेट लेते हो तो ये भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। सिमिलरली इसमें भी ऐसे है के इंटू ए, इसमें क्या होता है के पे बस ट्रांसपोज के पे कॉन्जुगेट लग जाता है, ठीक है, और ए पे ऐसे लग जाता है। अब तो के क्योंकि स्केलर था तो इसका मैं ट्रांसपोज तो कर नहीं सकता, अगर बोला जाए तो ऐसे तो के थीटा इंटू ए थीटा होना चाहिए, लेकिन के थीटा कोई चीज हुई नहीं क्योंकि के खुद क्वांटिटी है, कोई 2 3 4 टू प्लस थ्री आई कुछ ऐसा होगा तो उसका ट्रांसपोज क्या करोगे, वो तो वही रह जाएगा। इसलिए यहाँ थीटा नहीं रखा उसने, बस ट्रांसपोज इसका कॉन्जुगेट लेके छोड़ दिया, इसका ट्रांसपोज कुछ हो नहीं सकता। अगर आपसे बोला जाए 4 का ट्रांसपोज करो तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, सेम वही नंबर हो जाएगा। इसमें भी वही है, ए बी का थीटा अगर लेते हो तो जैसे ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी थी वैसे यहाँ पे भी है, बी थीटा इंटू ए थीटा हो जाता है, ठीक है। ये हो गई बात ट्रांसपोज्ड कॉन्जुगेट की, ठीक है। कहीं कहीं आप ए स्टार भी लिख के ये आता है, तो ए स्टार का भी मतलब ट्रांसपोज कॉन्जुगेट ही आप मानोगे। वैसे जहां पे भी होगा आईआईटी और मेंस हो ये चीजें बताई जाती हैं कि ये क्या है, बिना सिंबल केवल देके नहीं बातें कर दी जाती हैं। तो अब हम लोग स्टार्ट करेंगे मल्टीप्लीकेशन, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो मल्टीप्लीकेशन जैसे कि हमने एडिशन में दो कंडीशन देखे थे, दो कंडीशन क्या, एक ही कंडीशन था कि ऑर्डर सेम होना चाहिए मैट्रिक्स, अगर ऑर्डर सेम है तो हम उसको ऐड कर सकते हैं या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। मल्टीप्लीकेशन में देखिए क्या कंडीशन है, समझिएगा। मान लीजिए ये मैट्रिक्स आपको दिया हुआ है, ठीक है, इसका ऑर्डर दिया हुआ है ए क्रॉस बी, सपोज ए क्रॉस बी दिया हुआ है, और आपको एक मैट्रिक्स इसको मान लीजिए मैंने ए मैट्रिक्स है और दूसरा मैट्रिक्स बी दिया हुआ है, ठीक है, उसका ऑर्डर मान लीजिए एम क्रॉस एन है। इन दोनों को आपको बताना है कि मल्टीप्लीकेशन होगा कि नहीं होगा। पहली चीज तो ये कि मल्टीप्लीकेशन होगा कि नहीं होगा, फिर आप बताओगे कि मल्टीप्लीकेशन का आंसर क्या होगा। तो पहले तो मल्टीप्लीकेशन होगा कि नहीं होगा ये देखते हैं। तो कंडीशन ये बोलता है कि जो फर्स्ट वाली मैट्रिक्स का कॉलम है वो सेकेंड वाली मैट्रिक्स के नंबर ऑफ टोटल रोज के बराबर होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। एक बार फिर से बोल रहा हूं मैं, फर्स्ट वाले मैट्रिक्स का जो नंबर ऑफ कॉलम होना चाहिए वो सेकेंड वाले मैट्रिक्स के नंबर ऑफ रोज के बराबर होना चाहिए, ठीक है, तभी मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल होगा। यानी कि b इक्वल टू m होना चाहिए यहां के हिसाब से, b इक्वल टू m। और अब दूसरी बात, कभी अब मान लीजिए इसको इंटू करने के बाद आपको मैट्रिक्स मिला c, अब क्वेश्चन ये आता है कि जो c मैट्रिक्स होगा उसका ऑर्डर क्या होगा। तो ये बोलते हैं कि इसको इसको बीच वाला जो b और m था इसको कट कर लीजिए, जो एक्सट्रीम वाले थे वही इसका आंसर होगा। मतलब a पहले आ रहा है तो a इसके नंबर ऑफ रोज हो जाएंगे, और लास्ट में n आ रहा है, बीच वाले को हटा लीजिए तो लास्ट में n आ रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, a क्रॉस n हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए कोई क्वेश्चन दिया हुआ ऐसे करके 1 क्रॉस m b मैट्रिक्स ये दिया हुआ है, फिर दूसरा मैट्रिक्स दिया है 2 इंटू n, और तीसरा मैट्रिक्स दिया है 3 इंटू 2, ठीक है, और आपसे बोल रहा है कि D मैट्रिक्स बताइए उसका ऑर्डर क्या होगा, ठीक है, और M और N की वैल्यू भी पूछ रहा है, तो आप क्या करोगे। तो देखो मैंने ये बोला कि अगर ये मल्टीप्लीकेशन बोल रहा है कि मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है, पहली चीज उसने ये बोल दिया, इसका मतलब आपको ये बीच की वैल्यूज नहीं देखनी है, आपको लास्ट की वैल्यूज देखनी है। तो इसमें पहला वैल्यू लास्ट में क्या है, 1 है, एक्सट्रीम की वैल्यू क्या है, 1 है, तो इसका नंबर ऑफ रो कितना हो जाएगा, 1, और लास्ट कितना है, 2, ठीक है। तो इसका मतलब ये तो क्लियर है कि जो हमारा मैट्रिक्स मिलेगा वो इसका ऑर्डर ये होने वाला है। अब आपसे m और n के बारे में बात की, तो सपोज आप पहले इन दोनों को इंटू करते हो तो इंटू कब पॉसिबल होगा, जब ये दोनों बराबर होंगे,
यानी m की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 2 के बराबर। अब ऐसे ही आप जब इसको कर लिए तो अब आपको जो मैट्रिक्स मिला होगा वो क्या मिला होगा इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से? एक्सट्रीम देखोगे आप तो एक्सट्रीम का अगर इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से देखा जाए तो 1 क्रॉस n होगा। अब 1 क्रॉस n का आप c से इंटू करोगे, ठीक है, तो फिर क्या होना चाहिए, n जो होना चाहिए वो 3 के बराबर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? यहां से आपको मिल जाएगा कि n इक्वल टू 3, ठीक है। तो ये हो गया मल्टीप्लीकेशन की प्रॉपर्टीज। मल्टीप्लीकेशन होगा कब, ये कंडीशन आपको क्लियर होना चाहिए कि ये इसका नंबर ऑफ कॉलम इसके रो के बराबर होना चाहिए, और जो मैट्रिक्स मिलेगा उसका ऑर्डर क्या होगा, तो एक्सट्रीम्स का होगा मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। सिंपल, इस पर बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन बन जाते हैं, केवल ऑर्डर देख के आपको बहुत से क्वेश्चन करने होते हैं, तो इसलिए ध्यान रखिएगा मल्टीप्लीकेशन में। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं कि मल्टीप्लीकेशन होगा कैसे। अभी तक तो हमने ये जाना कि मल्टीप्लीकेशन कब होगा, मतलब हमें क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले ये चेक करना होगा कि मल्टीप्लीकेशन हो सकता है या नहीं हो सकता है। अब हमने मान लीजिए हम ऑर्डर चेक किया और हमें जो कंडीशन था मल्टीप्लीकेशन का वो फॉलो हो रहा है। अब हमें आंसर चाहिए, तो आंसर कैसे फाइंड करें, तो देखिए थोड़ा सा आपको जब इसमें ऑर्डर पहले तो फाइंड कर लेते हैं कि मैट्रिक्स जो इन टू के बाद क्या मिलेगा, तो इसका ऑर्डर पहले देखते हैं। इसका ऑर्डर क्या है, 2 क्रॉस 3, और इसका ऑर्डर क्या है, 3 क्रॉस 2, ठीक है। तो यानी, और ये देखिए ये दोनों बराबर हैं, यानी मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है। दूसरी चीज, अब हमें जो मैट्रिक्स मिलेगा उसका ऑर्डर क्या मिलेगा, 2 क्रॉस 2 का, ठीक है। यानी कि हमें इसको मल्टीप्लाई करने के बाद जो मैट्रिक्स मिलने वाला है वो 2 क्रॉस 2 का स्क्वायर मैट्रिक्स मिलेगा, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे सॉल्व करता हूँ डिटेल। देखिए कैसे मल्टीप्लाई, फर्स्ट रो का जो पहला एलिमेंट होगा, देखिए कौन कौन से एलिमेंट होंगे, 4 एलिमेंट इसमें होंगे, तो फर्स्ट रो के फर्स्ट कॉलम से इंटू करोगे आप, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, ये आपको पहला एलिमेंट दे देगा यहाँ का A11। फिर अब आपको मान लो दूसरा चाहिए, तो आप क्या करोगे, फर्स्ट रो का देखो ये इसका पोजिशन क्या है, फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो आपको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट रो का सेकेंड कॉलम में इंटू करना पड़ेगा, तो आपको यहाँ का एलिमेंट मिल जाएगा। फिर आप ऐसे ही रो टू का, यहाँ का आपको एलिमेंट अब चाहिए, आप रो टू में आ गए, तो अब रो टू का कॉलम 1 से करोगे तो पहला मिल जाएगा। मतलब जैसा यहाँ पे जो आपको रिजल्टेंट मैट्रिक्स मिलना उसी तरह से आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे। तो कैसे करेंगे, अब देखो 1 का 4 से करोगे, 2 का 6 से करोगे और 3 का 8 से करोगे और उसको ऐड करोगे। देखो कैसे मैं लिखने जा रहा हूँ, पहला एलिमेंट मैं लिखने जा रहा हूँ 1 × 4 प्लस 1 का 4 से कर दिया प्लस 2 × 6 प्लस 3 × 8, ये मेरा हो गया पहला एलिमेंट, ठीक है। अब मैं दूसरे पे जाता हूँ, इधर के 1 × 5, ठीक है, 2 × 7 एंड 3 × 9, ये हो गया आपका दूसरा एलिमेंट। हाँ, अब मैं तीसरा एलिमेंट लिखता हूँ, यहाँ पे 8 × 1 लिखने जा रहा हूँ मैं, सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, तो सेकेंड रो के पे जाना पड़ेगा अब हमें। सेकेंड रो में अगर हम इधर चलेगा तो 4 का 4 से करना पड़ेगा, तो 4 का 4 से, 5 का 6 से, ध्यान रखिएगा 5 का 4 से मत कर दीजिएगा, शुरुआत में ये मिस्टेक काफी आराम से करते हैं लोग, 6 का 8 से, उसके बाद 4 का 5 से, 5 का 7 से और 6 का 9 से, ठीक है। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लेते हैं हम लोग, तो सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो गया 4 + 12 = 16, 16 + 24 = 40 हो गया ये, ओके। और ऐसे ही इसको देख लेते हैं, 5 + 14 = 19, 19 + 27 19 + 27 = 46, ऐसे ही इसको देख लेते हैं, 16 + 48 16 + 48 = 64, 64 + 30 = 94। सिमिलरली इसको भी आप देख लीजिए, 20 = 35 55 + 55 + 54 = 109। तो देखिए आप 2 क्रॉस 2 का मैट्रिक्स मिला भी है, तो ये आपका मल्टीप्लिकेशन का अप्रोच है सिंपल।
एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूँ, रो वन का इससे करोगे तो आपको पहला एलिमेंट ए वन वन मिलेगा, रो वन का रो टू से करोगे, मतलब सिंपल अगर आप पोजीशन लिखोगे तभी आपको खुद पता चल जाएगा कि किसका किससे मल्टीप्लाई करना है। ये ए वन टू था तो वन का टू से करना चाहिए, ऐसे आपको ये ए टू टू था तो किसका करना चाहिए, सेकेंड रो का फर्स्ट कॉलम से करना चाहिए। तो वैसे ही हमने किया है, बस ध्यान रहे कि इसी से सबको नहीं कर देना है, वन बाई वन कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को करना है, फोर का फोर से, फाइव को सिक्स से और सिक्स को एट से, इस तरह एस हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ऐसे करके आपको मल्टीप्लीकेशन फॉलो करना होता है, सीधा मल्टीप्लीकेशन इसका नहीं होता। मान लो क्वेश्चन में ए स्क्वायर लिखा हुआ है, तो इसका मतलब क्या है, आपको ए को ए के साथ इंटू कर देना है, ठीक है। वैसे ए क्यूब लिखा है यानी ए स्क्वायर इंटू ए कर सकते हैं। ऐसे कुछ प्रॉपर्टीज है मल्टीप्लीकेशन की भी, ए इंटू बी इज नॉट इक्वल टू बी इंटू, ठीक है। कुछ केसेस में अगर इक्वल हो गया तो अलग बात है, स्क्वायर मैट्रिक्स के केस में हो सकता है कुछ केसेस में इक्वल हो जाए, लेकिन ये हमेशा ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ऐसे ही अगर ए इंटू बी प्लस सी आप कर रहे हो तो ये ए बी प्लस ए सी के बराबर हो जाता है। तीसरी प्रॉपर्टी है कि ए प्लस बी है और आप इसका सी से पीछे से इंटू कर रहे हो तो ये हो जाएगा ए सी प्लस बी सी। ध्यान रहे ये जैसे पीछे आया तो ये पीछे जाएगा, ओके। ऐसा नहीं कि आप सी ए लिख दोगे, तो ये आपकी तीन मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज हैं। अब एक क्वेश्चन है कि ए दिया हुआ है आपको, यह है वन वन वन, 2x2 का मैट्रिक्स दिया हुआ है और आपसे बोल रहा है कि ए पावर 100 इज इक्वल टू लैम्डा पावर 99 इंटू ए, तो लैम्डा की वैल्यू आपको बतानी है। एक क्वेश्चन है ये है, तो ये बताइए कि लैम्डा की वैल्यू क्या होगी अगर ए की पावर 100 है। तो अब आप कहोगे सर ये कैसे करें, 100 बार तो मल्टीप्लाई करेंगे नहीं। देखो भाई, क्योंकि ये क्वेश्चन मेंस के हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें कुछ साइक्लिसिटी होगी, तो हम लोग क्या करेंगे, वो साइक्लिसिटी ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो ए स्क्वायर पहले निकालेंगे, मतलब एक बार इंटू करके देखेंगे इन दोनों को कि देखते हैं क्या बनता है। तो इसको इंटू करते हैं, वन इंटू वन, वन इंटू वन ये हो गया टू, ठीक है। ऐसे इसको इंटू करते हैं तो ये वन टू टू टू, ठीक है। हाँ जी, तो अगर मैं इसको टू कॉमन ले लूं तो ये क्या आ गया, वन वन वन। अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, टू इंटू ए लिख सकता हूँ। अब देखो इसको मैं टू ए लिख सकता हूँ। अब मैं इस यानी ए स्क्वायर की अगर बात की जाए, स्क्वायर की बात करूं तो ए स्क्वायर कितने के बराबर हो गया, टू ए के बराबर, ठीक है जी, ओके। अब देखो अगली बार जब हम ए क्यूब निकालने जाएंगे तो एक बार ए से इंटू करेंगे इसमें, तो ए से जब इंटू करेंगे तो टू तो कॉन्स्टेंट है, टू बाहर आ जाएगा, लेकिन ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर, ठीक है। अब हमें पता है ए स्क्वायर की वैल्यू क्या है, इतनी है, तो हम इसको फिर पुट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, टू स्क्वायर ए, यानी ए क्यूब की वैल्यू कितनी है, ऐसी है। तो ऐसी अगर हम एक सीरीज देखें कि यहां जो थ्री है, यहां एक कम है, थ्री माइनस वन, तो अगर हम ए पावर 100 की बात करेंगे तो हम क्या बोल सकते हैं कि ये 100 माइनस 1 होगा इंटू ए होगा, ठीक है। ये 100 माइनस 1 होगा, ठीक है। तो यानी ए 100 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2 पावर 99 इंटू ए, ठीक है। अब आपका क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन ये था कि लैम्डा क्या होगा, तो ऑब्वियस ही बात है लैम्डा क्या होगा, 2 होगा, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल अप्रोच है, जब भी इस तरह का हाईएस्ट हाई पावर 16 पावर चला जाए, 20 पावर चला जाए, तो आपको एक पैटर्न देखना होगा क्वेश्चन में और उसके अकॉर्डिंग आपको इसको सॉल्व करना होगा।
अब कोई कोई क्वेश्चन आ जाता है कि सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, तो मैंने बता दिया कि क्या होता है। ए का ट्रांसपोज अगर ए के बराबर हो जाए तो सिमेट्रिक, ए का ट्रांसपोज अगर माइनस ए के बराबर हो जाए तो स्क्यू सिमेट्रिक। ठीक है, यहाँ तक तो बातें समझ में आती हैं। अब मान लीजिए, अब इसकी मान अब ये बोलता ही है कि कोई एक मैट्रिक्स आपको ए दे दिया जाएगा, ठीक है। अब बोलेगा कि इसको, इस मैट्रिक्स को सिमेट्रिक प्लस स्क्यू सिमेट्रिक के फॉर्म में लिखिए। तो एक प्रॉपर्टी है सिमेट्रिक मैट्रिक्स का कि अगर कोई भी मैट्रिक्स का ए के साथ उसका ट्रांसपोज जोड़ दिया जाए तो वो हमेशा सिमेट्रिक मैट्रिक्स देता है, और अगर कोई स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स अगर उसका ए के साथ उसका डिफरेंस ले लिया जाए ट्रांसपोज के साथ तो वो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स देता है। अब सवाल ये आ रहा है कि इसको कैसे, इसको जोड़ना है। तो अगर हम इसको अभी जोड़ देते हैं सपोज, तो यहाँ ए ट्रांसपोज ट्रांसपोज तो कैंसिल हो जाएगा। ध्यान से देखिए, ये माइनस है, ये प्लस है, तो ये कैंसिल हो जाएगा, लेकिन ये डबल ए हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ ए हो जाएगा जोड़ने पे। तो क्यों ना हम इसको हाफ कर लें। हाफ के डिवाइड करने से इसकी नेचर पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा सिमेट्रिक पे, और इसके भी स्क्यू सिमेट्रिक नेचर पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा। लेकिन हमारा काम अब जोड़ने पे क्या हो जाएगा, ये दोनों को जोड़ने पे ए ही मिलेगा। इससे हमें क्या पता चला कि हम किसी भी मैट्रिक्स को, कोई भी मैट्रिक्स को हम लोग सिमेट्रिक प्लस स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के समेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं, जिसमें सिमेट्रिक को अगर मैं मान लीजिए बी मैट्रिक्स मानता हूँ और स्क्यू वाले पार्ट को सी मानता हूँ, तो बी वाला कितने के बराबर होता है, हाफ ऑफ ए प्लस ए ट्रांसपोज होता है। हाफ क्यों हुआ मैंने बता दिया, और ऐसे ही सी हाफ ऑफ ए माइनस ए ट्रांसपोज। तो अगर आपसे पूछा जाए ए प्लस ए ट्रांसपोज क्या है, वो भी सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। ए माइनस ए ट्रांसपोज क्या है, वो भी सिमेट्रिक मैट्रिक्स। कॉन्स्टेंट के मल्टीप्लीकेशन से उसके नेचर पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, इसको आप, क्वेश्चन ये है कि एक्सप्रेस द मैट्रिक्स ए एज सम ऑफ सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। ठीक है, तो यानी आपको वही फिर से अप्रोच लगाना है। तो यानी हमें ए को किस फॉर्म में लिखना है, बी प्लस सी के। बी यहाँ पे क्या है, मान लीजिए सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए प्लस ए ट्रांसपोज बाई टू, और ये हो जाएगा ए माइनस ए ट्रांसपोज बाई टू। तो चलिए पहला काम तो हमें क्या करना है, ए ट्रांसपोज निकालना है यहाँ पर। तो ए ट्रांसपोज निकाल लेते हैं, तो 2 माइनस 3, ठीक है, तो हो जाएगा 2 माइनस 1 1। ठीक है, इसको मैंने लिखा तो ये हो गया -3, सेकेंड कॉलम सेकेंड रो बन गया, थर्ड कॉलम थर्ड रो बन गया। ठीक है, यही होता है ट्रांसपोज का प्रोसीजर। ठीक है, अब हमें क्या करना है, ए को ए के साथ जोड़ देना, ए टी के साथ जोड़ देना है। ठीक है, और उस पर हाफ भी कर देना। ठीक है, तो हाफ कर लेते हैं, हाफ बाहर ले लेते हैं और इसको 1 बाई 1 जोड़ लेते हैं। तो ये हो गया 2 माइनस 3 4, -3 4, -2, सॉरी सॉरी सॉरी, और ये हो गया 4 3 3, यह है ए ट्रांसपोज, और इसको मैंने जोड़ दिया ए के साथ, तो ये हो गया। इसको जोड़ने के बाद हमें क्या मिलेगा, हाफ कर लेते हैं, इसको जोड़ लिया, हाफ बाहर ही रहने देते हैं, इसको इसके साथ जोड़ा तो हो गया 4, -1 और -3 को जोड़ा तो ये -4 हो गया, 1 और 4 को जोड़ा तो ये 5 हो गया, -3 -1 को जोड़ा तो -4 हो गया, 4 और 4 को जोड़ा तो 8 हो गया, -2 और इसको 1 4 5 सही 1, ये हो गया 6। ठीक है, तो ये आपका मैट्रिक्स हो गया क्या, सिमेट्रिक। वैसे ही आप सिंपली ए माइनस टी का हाफ भी निकाल लोगे। ठीक है, तो ए आपके पास था 2 माइनस 3 4, -1 4 3 1, -2 3, इसमें से आपको ए ट्रांसपोज माइनस करना है, तो ये हो गया ए ट्रांसपोज।
ठीक है, इसको हम लोग वन बाई वन माइनस कर लेते हैं। तो माइनस टू में से टू गया ज़ीरो, माइनस थ्री से माइनस वन गया माइनस टू, फोर में से वन गया थ्री, माइनस वन में से माइनस थ्री गया तो ये प्लस थ्री हो जाएगा यानी टू, फोर में से फोर गया ज़ीरो, थ्री में से प्लस टू जुड़ गया अब यहाँ फाइव हो गया, वन में से फोर गया माइनस थ्री, माइनस टू माइनस फाइव और यहाँ हो गया ज़ीरो। ठीक है, तो ये आपका सिमेट्रिक पार्ट हो गया और ये आपका स्क्यू सिमेट्रिक पार्ट। तो इस तरह से आप किसी भी मैट्रिक्स को जोड़ के लिख सकते हैं। ये हो गया आपका तरीका, सिंपल सा अप्रोच। अब इसका कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। तो पहली प्रॉपर्टी बोलता है कि अगर इफ ए इज सिमेट्रिक, मान लीजिए ए मैट्रिक्स सिमेट्रिक है, मतलब ए ट्रांसपोज इक्वल टू ए है, तो ए का पावर एन क्या देगा? सिमेट्रिक मैट्रिक्स देगा जिसमें एन क्या होना चाहिए? नेचुरल नंबर होना चाहिए। ठीक है, अगर ए सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो ए का पावर एन, मतलब ए पे पावर कुछ भी लगा लो वो सिमेट्रिक ही देना है अगर वो नेचुरल नंबर है तो। दूसरा है कि अगर ए स्क्यू सिमेट्रिक हो जाता है, इफ ए इज स्क्यू सिमेट्रिक, स्क्यू सिमेट्रिक अगर हो जाता है तब क्या होगा? तब ए पावर एन और एन बिलोंग्स टू अगर नेचुरल नंबर है, ठीक है, तो सिमेट्रिक कब होगा इसमें आपको ये देखना है। तो ये सिमेट्रिक तब होगा जब एन जो हो वो इवन हो, और स्क्यू सिमेट्रिक तब होगा जब एन जो हो ऑड हो। तो सिंपल सी बात है, अगर आप ऐसे समझो ए पावर टी इज इक्वल टू माइनस ए है, अब वो अगर स्क्वायर होगा तभी तो उसका स्क्वायर करने में प्लस आएगा, यानी ए का पावर टी हमेशा क्या आएगा? पॉजिटिव में आएगा, तो वो सिमेट्रिक होना ही चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। इवन के लिए, ऑड के लिए हमेशा निगेटिव साइन रह जाएगा, निगेटिव साइन जब सस्टेन करेगा तो इसका मतलब क्या है कि मैट्रिक स्क्यू सिमेट्रिक है, इसलिए ऑड कंडीशन पे क्या होगा? स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा। और नल मैट्रिक्स के बारे में क्या बोलेंगे आप? तो नल मैट्रिक्स जो होता है वो सिमेट्रिक तो होता ही है और उसको एंड स्क्यू सिमेट्रिक भी होता है। उसका आप ट्रांसपोज लीजिए वो भी सेम आएगा, उसमें माइनस कॉमन ले लीजिए तो भी सेम आएगा। ठीक है, अगर ए एंड बी आर बोथ सिमेट्रिक, ये दिया हुआ है आपको, ठीक है, और अब आपसे बोला जा रहा है कि ए बी प्लस बी ए इज सिमेट्रिक होगा और ए बी माइनस बी ए जो होगा वो स्क्यू सिमेट्रिक होगा।